कैथेड्रल टर्माइट एक प्रकार की चींटियां होती है जिन्हें कैथेड्रल टर्माइट कहा जाता है। दो प्रकार के होते हैं, एक राउंड और दूसरे वुड टर्माइट। दोनों में फर्क इतना फर्क होता है कि ग्रुप टर्माइट जमीन पर अपना घर बनाते हैं और वुड टर्माइट जो होते हैं पेड़ों से लेकर लकड़ी की हर एक चीज पर अपना घोंसला बना सकते हैं। इनके घोंसले बहुत ही बड़े बड़े होते हैं, जैसे कि 7-8 फीट की ऊंचाई तक हो सकते हैं। हमेशा झुंड में रहते हैं। अगर आपका घर लकड़ी का हो और घर तक पहुंच जाए तो यह आपके पूरे लकड़ी को घोंसले में बदलने की क्षमता रखती है। हालांकि ग्राउंड टर्माइट ज्यादा कुछ नुकसान नहीं पहुंचा क्योंकि खुली जगह में अपना घर बनाते हैं, लेकिन फिर भी इन्हें अपने आसपास आने मत देना क्योंकि ग्राउंड टर्माइट घर के अंदर तो नहीं आती पर घर के नीचे वाली मिट्टी में अपना घोंसला जरूर बना सकती है।